नमस्ते दोस्तों, ये देखिए, ये मेरा एक 1.5 टन का एक हिताची का आउटडोर यूनिट है और इसका एक प्रॉब्लम है। ये साउंड करता है, इतना भी ज़्यादा नहीं करता। वैसे तो नॉर्मल ही साउंड है, जैसा होना चाहिए वैसा साउंड है, लेकिन ये जो एसी है ये ऊपर के फ्लोर में है, तो इसलिए ऊपर तो कोई भी साउंड नहीं जाता और आउटडोर का भी, कंप्रेसर का भी कोई नॉइज़ नहीं है, फ़ैन का भी तो नॉइज़ है ही नहीं। ये बिल्कुल साइलेंट है। लेकिन इसका जो वाइब्रेशन है, इसका वाइब्रेशन के लिए अगर मैं इसको ऐसे पकड़ता हूँ तो इसका वाइब्रेशन फील कर सकता हूँ। तो ये वाइब्रेशन लेग के द्वारा कंक्रीट के ऊपर होने के कारण ये वाइब्रेशन अंदर जाता है रूम के अंदर। नीचे का जो फ्लोर है इसमें हमिंग का नॉइज़ होता है। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पे ऐसा जो टायर का ऊपर लगता है इसको ऐसे छोटा छोटा करके 4 पार्ट में काट लिया है। तो अभी मैं इसको चारों के नीचे दे दूंगा। तो मैं इसको लगा के देखता हूँ कि इसका नॉइज़ जाता है कि नहीं जाता। तो दोस्तों, अभी रबर बैंड लगाने के बाद इसका साउंड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो गया है। कंप्रेसर का भी कोई वाइब्रेशन का साउंड तो है ही नहीं। ये सिर्फ एक सक्शन का साउंड कर रहा है। ये जो फैन हवा खींच रहा है ये कंडेंसर के बीच में से, इसका सिर्फ एक सक्शन का ही हवा है और कुछ नहीं है। और ये जो रबर फिट है ये आपको कोई भी टायर शॉप में मिल जाएगा। जहाँ पे टायर वगैरह बनाता होगा वहाँ पे आप जाएंगे तो आपको ये आराम से मिल जाएगा। और इसका दाम भी ज़्यादा नहीं है, आपको 20 रुपये से ऐसा एक पीस मिल जाएगा जो आपको काटना रहेगा। नहीं तो आप लोग दुकान से भी काट के इसको लगा सकते हो। तो धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।